अच्छा स्टूडेंट, आज हम लोग डिस्कस करने के लिए आ रहे हैं एक केमिस्ट्री का टॉपिक नया, वो कौन सा? न्यूट्रलाइजेशन। न्यूट्रलाइजेशन हाउ कैन वी डिफाइन? व्हेन एन एसिड रिएक्ट्स विद बेस टू फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर इज कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन। और कोई भी एसिड रिएक्ट करता है बेस के साथ, हमेशा क्या बनाता है? सॉल्ट और वाटर। दिस रिएक्शन इज कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन। और सेकेंड डेफिनेशन मे बी व्हेन एच पॉजिटिव आयन ऑफ एनी एसिड रिएक्ट्स विद OH negative ion of any base to form one mole of water, that is neutral molecule is called neutralization. The second definition is अगर किसी भी acid का H positive ion react करता है base OH negative के साथ, तो हमेशा एक neutral compound that is water की formation होती है, उसको हम क्या कहते हैं? Neutralization. Third, reverse process या reverse reaction of hydrolysis is also known as न्यूट्रलाइजेशन। ठीक है, हाइड्रोलाइसिस क्या है? व्हेन सॉल्ट रिएक्ट्स विद वाटर टू फॉर्म एसिड एंड बेस इज कॉल्ड हाइड्रोलाइसिस, एंड रिवर्स रिएक्शन ऑफ हाइड्रोलाइसिस इज कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन। तो दो डेफिनेशन, जो भी डेफिनेशन समझ आती है आपको वो डेफिनेशन लिख दें। अगर हम बात करें इसकी क्लासिफिकेशन की, इसकी टाइप्स की, तो ऑन द बेसिस ऑफ एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ इसके तीन टाइप्स हैं। क्लासिफिकेशन में 1, 2, 3. For example, when HCl, that is strong acid, reacts with a strong base NaOH, strong base. When a strong acid reacts with a strong base to form, अच्छा यहाँ पर double displacement chemical reaction है, this reaction is double displacement reaction. तो Na reacts with Cl to form NaCl, and H reacts with OH to form water. The NaCl is neutral salt. Neutral salt. In this chemical reaction, a strong acid reacts with a strong base. It means that number of H positive ion will be equal to number of OH negative ion. The salt will be formed, will be neutral in nature. Second, when a strong acid, that is HCl, reacts with weak base, that is ammonium hydroxide. It is a strong base acid and weak base, positive negative. When ammonium reacts with chlorine to form ammonium chloride, and same method is water will be formed. When a strong acid reacts with weak base, it means that H positive ion is greater than number of OH negative ion. The salt will form is acidic in nature. So ammonium chloride is acidic salt. Ammonium chloride is acidic salt. Last one is when weak acid, for example H2CO3 or acidic acid, H2CO3 is carbonic acid, which is called weak acid, reacts with a strong base NaOH, sodium hydroxide, a strong base, to form Na2CO3 with water formation. In this chemical reaction, weak acid reacts with a strong base. It means that OH negative ion is greater than H positive ion. Hence, the salt will form is basic in nature. So, on the basis of acidic and basic strength or formation of salt, neutralization to divide into three categories. In first category, strong acid reacts with strong base to form neutral salt. In second category, strong acid reacts with weak base to form acidic salt. In third category, weak acid reacts with strong base to form basic salt. तो ये तो हमारी नॉर्मल से क्लासिफिकेशन हो गई, दिस आर द क्लासिफिकेशन। एक और टाइप है जिसकी वजह से हम लोग देख रहे होते हैं कि भाई एक न्यूट्रलाइजेशन कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन होती है और एक होती है पार्शियल न्यूट्रलाइजेशन, ये पता होना चाहिए आपको। फॉर एग्जाम्पल ये तो यहां पर एंड, अब एक कंप्लीट और पार्शियल न्यूट्रलाइजेशन की मैं एग्जाम्पल देता हूं आप लोगों को। फॉर एग्जाम्पल When H2SO4 reacts with NaOH, when H2SO4 reacts with NaOH, H2SO4 is a diprotic acid, a dibasic acid. It decomposes to form two hydrogen ions. While NaOH is a strong base, H2SO4 is a strong acid. First, other than these example, this category is come in the category of partial or complete neutralization.
when NaOH reacts with H to the 4, if we will balance this equation to form Na2SO4 and water. लेकिन ये केमिकल रिएक्शन एक साथ नहीं होगा. पहले जो H2SO4 है वो फॉर्मेशन किस चीज की करेगा, अगर हम देखें ये H2SO4 पहले एक NaOH से रिएक्ट करेगा और फॉर्मेशन किस चीज की होगी, NaHSO4 सोडियम बाइसल्फेट. सोडियम बाइसल्फेट इज अ रिजल्ट ऑफ पार्शियल न्यूट्रलाइजेशन. व्हेन सोडियम बाइसल्फेट इज फॉर्म इट मींस दैट सोडियम बाइसल्फेट इज अ रिजल्ट ऑफ पार्शियल न्यूट्रलाइजेशन. व्हाई सोडियम सल्फेट इज अ रिजल्ट ऑफ कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन. कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन इट मींस दैट ऑन द बेसिस ऑफ कंप्लीट एंड पार्शियल न्यूट्रलाइजेशन वी हैव डिस्कस द एग्जांपल ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड एंड NaOH. अगर NaOH के दो मोल शेयर करेंगे सल्फ्यूरिक एसिड के साथ तो यहां पर कंप्लीटली Na2SO4 बनेगा जो कि क्या साइड कर रहा है कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन को, विच रिप्रेजेंट कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन. लेकिन अकॉर्डिंग टू हैडिस लॉ कोई रिएक्शन सिंगल स्टेप नहीं होता, ईच रिएक्शन कंसिस्ट ऑफ सेवरल स्टेप रिएक्शन. इट मींस दैट H2SO4 का पहले एक H पॉजिटिव आयन दूसरा H पॉजिटिव आयन मिलेगा. जब H2SO4 का एक NaOH मिलता है तो बनता है NaHSO4 सोडियम बाइसल्फेट. सोडियम बाइसल्फेट इज द एग्जांपल ऑफ पार्शियल. सोडियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट्स विद H2SO4. इफ टू मोल्स ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट्स विद वन मोल ऑफ H2SO4 इट मींस दैट सोडियम सल्फेट विल बी फॉर्म. सोडियम सल्फेट इज एन एग्जांपल ऑफ कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन. व्हाइल वन मोल ऑफ NaOH रिएक्ट्स विद H2SO4 एज अ रिजल्ट NaHSO4 फॉर्म. NaHSO4 इज नोन एज सोडियम बाइसल्फेट. सोडियम बाइसल्फेट इज एन एग्जांपल ऑफ पार्शियल न्यूट्रलाइजेशन. आज के टॉपिक हम लोग यहीं रखते हैं, ठीक है? फिर नेक्स्ट अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो हमारे पेज को लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए.